नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं राजू बाइक मैकेनिक यूट्यूब। इस वीडियो में आपको बताऊंगा बजाज सिटी 100 में 2018 मॉडल बाइक है ये। इस बाइक में क्या है, इंजन के अंदर प्रॉब्लम, दो इंजन में दो तरह की चीज़ साउंड आ रहा था। तो आपको इस साउंड में चेक करूँ तो इस किलोमीटर की बात करते हैं। इस किलोमीटर चला है इसका 73,832 किलोमीटर है। तो ये न्यू मॉडल है, तो इसका नया साउंड है। तो अभी बाइक को करते हैं स्टार्ट, देखते हैं बाइक को करते हैं स्टार्ट। इसमें देखते हैं कौन सा पार्ट्स इसमें ख़राब है और किस चीज़ का साउंड आ रहा है। चलो दोस्तों, बाइक को करते हैं स्टार्ट, इग्निशन ऑन करते हैं इनका। तो अभी बाइक स्टार्ट है, स्लो है, इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है। ये एक्सीलेटर खेलते हैं, इस बाइक में साउंड आ रहा है। दोस्तों, मैंने फ्यूल टैंक को इसका सीट कवर मैंने उतार दिए। तो अभी इसका साइलेंसर वगैरह एक्सीलेटर को ओपन करते हैं, फिर देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। तो मैं एक बार इसका एक्सीलेटर को ओपन करता हूँ, फिर देखते हैं इसमें क्या रीज़न है। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक बने रहना। तो चलो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ एक बार। तो दोस्तों, मैंने सिलेंडर इसको ओपन कर लिया। ये पिस्टन है, मैंने बाहर निकाले सिलेंडर किट से। और ये अभी क्रैंक के अंदर असेंबल है। तो ये पिस्टन यहाँ से छीज हो गया, पूरी तरह से घिस गया यहाँ से। तो इसके रिंग भी जाम है पूरी तरह से। अभी ये जो गजन पिन होती है पिस्टन की, तो कनेक्टिव रोड में अंदर फिटिंग होती है। तो ये गजन पिन इसके अंदर पूरी तरह छीज है। तो चोट मार के मैंने देख लिया, तो बाहर नहीं निकल रही है। तो इसमें ज़्यादा साउंड था पिस्टन का था, और एक साउंड अलग था। वो साउंड भी आपको मैं बताऊँ किस चीज़ का साउंड है, वो इसके इंजन ओपन करने के बाद मैं बताऊँगा। इंजन इसका ओपन पूरा करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें जो पिस्टन पिन है इस कनेक्टिंग रोड के अंदर जाम है। तो इसमें उस फुल इंजन बनाने पड़ेगा। तो आप इंजन में काम नहीं बनेगा। तो इसको इंजन को ओपन कर लेता हूँ, फिर मैं दिखाता हूँ आपको वो ये दूसरा जो साउंड आ रहा था वो किस चीज़ का साउंड है। तो चलो दोस्तों, मैं इसके एक बार इंजन को ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों, बाइक बंद करने के बाद जो साउंड आता था, ये घूम रही थी, तो ये इसी चीज़ का साउंड था। वो ये फ्री घूम रहा है अभी, इस चीज़ का ये साउंड है। तो बाइक जब भी बंद करते हैं इस चीज़ का साउंड आता है। इसमें काटर होती है, वो काटर टूट जाती है, टूटने के बाद इसमें ये फ्री घूमता है बाइक बंद करने के बाद। तो इसी चीज़ का साउंड होता है। तो फाइनली मैंने इंजन इसको पूरा ओपन कर लिया। ये हेड सिलेंडर किट है, और ये हेड है, और ये क्रैंक। तो इसमें पिस्टन है, क्रैंक वाले पास, वो बोरिंग वाले पास में लेके जाता हूँ। इसको बोरिंग कराऊंगा, पिस्टन 25 में पिस्टन बोर कराऊंगा। और ये हेड की जो वाल है इसको ग्राइंड कराऊंगा, इसको वाल नए लगाऊंगा दोनों। तो इसको रिपेयरिंग कराऊँ। इसमें जो कनेक्टिंग ये क्रैंक है, और क्रैंक का मैंने पूरा काम करवाना। ये कनेक्टिंग रोड पूरा सेट नया डलवाऊंगा, और इसमें दोनों साइड की ये बेरिंग है, बेरिंग को चेंज कराऊँगा। तो चलो मैं एक बार इस पार्ट्स बोरिंग वाले पास में ले जाता हूँ, उसको रिपेयरिंग करवा लें, फिर इसमें फिटिंग के बारे में बताऊँ किस तरह से फिटिंग कर। दोस्तों, मैंने जितने भी पार्ट्स हैं इंजन का वो क्लीन कर लिए। ये मैग्नेट साइड का चैम्बर है, ये भी मैंने क्लीन करके यहाँ पर लगा रखा है। तो हेड सिलेंडर पूरा वो बोरिंग वाले से काम करवा लिए। 25 नंबर पिस्टन कराया, क्रैंक का काम कराया, और वो हेड ग्राइंड कराया, दोनों बाल नए लगे। तो अभी इस इंजन पर मैं फिटिंग कर रहा हूँ। तो इंजन की वीडियो पर एंड तक बने रहना दोस्तों। और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल में पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलो दोस्तों, वीडियो करते हैं स्टार्ट।
दोस्तों मैंने क्रैंक और गेयर बॉक्स और क्लच प्लेट का जितने पार्ट्स है वो मैंने फिट कर दिया। अभी इसका बाकी रहा टाइमिंग चेन, हेड सिलेंडर और पिस्टन रिंग बाकी रहा है। तो इसको मैं वही एक बार फिटिंग कर लेता हूँ, फिर इसको चेसी के अंदर फिटिंग कर आपको इसका साउंड है वो दिखाता हूँ कैसा साउंड बना है। तो पहले से आप साउंड अच्छा हुआ है कि नहीं क्वालिटी, तो मैं एक बार इसको फिटिंग कर लेता हूँ, फिर आपको इसका साउंड है वो चेक कराऊँगा कैसा बना है। तो चलो दोस्तों मैं एक बार इसको फिटिंग कर लेता हूँ पूरा। तो दोस्तों फाइनली इसके इंजन मैंने चेसी के अंदर फिटिंग कर दिए। तो टंक वगैरह, सीट वगैरह में पानी वगैरह सब लगा दिया। तो इसका वाशिंग वगैरह भी बाकी रहे। तो बाइक को अभी करते हैं स्टार्ट, देखते हैं इंजन में आने के बाद साउंड कैसे है, जो पहले के साउंड से कोई इसमें चेंजिंग हुआ है कि नहीं हुआ, तो कितना साइलेंट इसका आवाज़ बनता है। तो बाइक को करते हैं स्टार्ट, देखते हैं किस तरह से साउंड आ रहा है। तो बाइक स्टार्ट है भाई, वाइट स्मोक बिल्कुल भी नहीं है। तो इसका साउंड कैसा आ रहा है। बिल्कुल साइलेंट है, किसी प्रकार कोई नॉइस नहीं है और बहुत अच्छा साउंड बना है। और दोस्तों मेरी वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करें और चैनल पहली बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑन करें। दोस्तों इस वीडियो में इतने, इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो फिर मिलते हैं, तब तक जय हिंद।